चलो इसे डॉक्टर के पास लेके। इसमें मेरा बेटा खेलेगा, इसमें मेरा बच्चा खेलेगा। नहीं, इसमें मेरा बच्चा खेलेगा, इसमें मेरा बच्चा खेलेगा। नहीं, इसमें मेरा बच्चा खेलेगा। चल बेटा। पापा मुझे वही चाहिए। बेटी तुम टेंशन मत लेना, तुम्हारे लिए गुड्डे लेकर आऊंगा मैं। बेटा तुम टेंशन मत लेना, ये लो तुम्हारे लिए मैं गुड्डा लाया, तुम इसमें खेलो, मैं आता हूँ, ठीक है। वो गुड्डा मेरे बेटी के लिए किसी हाल में लेकर आऊंगा, अगर नहीं मिला तो गुड्डा को तोड़ डालूंगा। लड़के उतार गाड़ी से। तुझको ना अबे पागल हो गया क्या? अबे छोड़ दे मेरा बेटा का गुड्डा, हट। देख के तुझको दिल को वो गुड्डा अगर मेरा नहीं हुआ तो किसी का होने नहीं दूंगा। अरे भाई ऐसा मत बोलिए, लो आपका बेटी को दे देना, लो मैं अपना बेटा के लिए दूसरा खरीद लूंगा। बेटा तुम टेंशन मत लो, तुमको नया गुड्डा लेके दूंगा, चलो मेरे साथ। चलो बेटा गुड्डा, आप तो खुश। ये कैसा रिश्ता है, कैसा ना। Oh no! मेरा मामा तो छोटा हो गया। आप लोग वीडियो को लाइक करें, मेरा मामा बड़ा हो जाएगा। ओए एप्पल दे दे। सॉरी। बाय जगन्नाथ प्रेमानंद, ये क्या हुआ? गोलमाल है भाई, सब गोलमाल है। हेलो। बोला क्या लो? मामा मुझे छोटा, मैं बहुत बड़ी हो गई हूँ। अरे रुक जा, बहुत बड़ी हो गई। मामू मैं रुकने वाला नहीं हूँ। अरे भाई साहब भागो। क्या हुआ अतिका? अबे क्या हुआ? क्या हुआ? क्या हुआ? क्या हुआ? वो देखो भाई नाच रही है। हेलो। अरे पागल। निकल जल्दी यहाँ से। अच्छा गरीब का इज्जत नहीं करता, अभी बताता हूँ। अरे छोटे चलो गाड़ी में बैठो। अरे रहमान भाई, इस भिखारी को गाड़ी में क्यों बैठाया? अरे भिखारी ये नहीं, भिखारी तुम हो। तुम्हारे पास इतना कुछ होने का बावजूद तुम एक जोड़ी इसको कपड़ा नहीं दिला सका, और ऊपर से इस लड़की के ऊपर पानी छिड़कते हो। छी, शर्म आना चाहिए तुम्हारे इस लड़के पर। ए, आ गया।
सब कुछ ले लिया, अब आराम से तुम घर जाओ जाओ। निका जियो, इसे मत खाओ, बच्ची हो। खाना है तो एप्पल खाओ, एप्पल। ले लो तुम एप्पल, ले लो तुम एप्पल, अच्छा लगेगा, सेहत भी स्वस्थ रहेगा। फेंकने से अच्छा इसी को दे देता हूँ। ये लो बेटा, खा लेना, लो। चल भाग यहाँ से, दोबारा मेरे घर में मत आना। हाँ जी हो तो क्या हुआ, तुम मेरा बेटा का सब हिस्सा खा लेती हो, मैं अपना बेटा को कुछ नहीं खिला पाता हूँ। चल निकल यहाँ से, चल बेटा। बेटा आपको क्या हो गया, उठाओ। बेटी पानी पानी। ठीक है मामा, मैं लाती हूँ। छोटे भैया, मामा के पास जाओ, मैं पानी लाती हूँ। पापा अच्छा लगा है तुमको? ये लो मामा, पानी पी लो। तुम ही मेरी सबसे प्यारी भांजी हो, उसे देखो बेटा होकर हंस रहा है। चल मासी, तुझे मैं बहुत कुछ लेके दूंगा, चल। पापा पापा मुझे छोड़ के कहाँ जा रहे हो? अरे बेटा हम तो दिल्ली जा रहे हैं। अरे पापा दिल्ली क्यों जा रहे हो? अरे बेटा दिल्ली पैसा कमाने जा रहा हूँ। पापा मुझे भी लेके चलो। अरे बेटा रोना नहीं। नहीं पापा, मैं भी जाऊंगा। अरे यार मेरा बेटा को कैसे समझाओ। ठीक है बेटा, तुझे भी लेके चलूंगा, चुप जा। मेरा अच्छा पापा। चलो तुझे आज दिल्ली का सैर कराता हूँ। कुछ बहाना करके इसे फिर घर छोड़ दूंगा। पापा पापा मैं लॉलीपॉप खाऊंगा पापा। अच्छा बेटा लॉलीपॉप खाएगा? हाँ हाँ पापा। ए लो बेटा लॉलीपॉप, और घर चलो, मम्मी के साथ रहना, ठीक है? ठीक है पापा, मम्मी के पास चलो। अरे बेटा अपना घर आ गया, तुम मम्मी के पास जाओ, हम दिल्ली से आते हैं। पापा ध्यान से जाना। ठीक है बेटा, तुम भी अपना ख्याल रखना। अंकल मुझे एक कुरकुरे दो, मैं बहुत पाती हूँ। हट पादरी, भाग यहाँ से। अरे अंकल मुझे कुरकुरे नहीं देना है तो मेरा मजाक मत उड़ाओ। चल चल भाग यहाँ से, नहीं तो मेरा पादने वाला शराब आपको भी लग जाएगा। ए लो बेटा खाओ जाओ। एक ही थाली की अंकल मुझे भूख लगा है, मुझे भी दो। ए लो बेटा जाओ जाओ। अरे भाई चलो कहीं घूमने। अबे तू भी उस गरीब लड़की की तरह पाद रहा है। अरे भाई उस गरीब लड़की को लगता है कुरकुरी नहीं दिया, इसलिए हमको शराब दे दिया। साले निखट्टू बजर बट। अरे अतिका आजकल कहाँ रहती हो, दिखाई नहीं देती है? अरे दीदी हम बिजी रहते हैं इसलिए दिखाई नहीं देते हैं। जब तुम दोनों एक ही जगह रहती हो तो पूछती क्यों हो? मामा ऐसे ही हम लोग टाइम पास कर रहे थे। ठीक है पहले बाबू को पकड़ो। और बाबू रोना नहीं चाहिए। नहीं मैं बाबू को लेकर रहूंगी। नहीं मैं बाबू को लेकर रहूंगी। नहीं मैं लेकर रहूंगी। अतिका बाबू को कौन लेकर रहेगा वो मैं डिसाइड करूंगा। ठीक है मामा, आप जो बोलेंगे वही करेंगे। लावी से बाबू को अब हम नीचे गिराएंगे। क्या मामा बाबू को गिराओगे? हाँ नीचे गिराएंगे, अगर बाबू नीचे गिर के रोएगी तो वो तुम रखना, अगर नहीं रोएगी तो वो रखेगी, ठीक है ना? देखना बाबू पक्का नहीं रोएगी। नहीं मामा बाबू को नीचे मत गिराओ। तुम लोगों को क्या लगा कि बाबू को मैं ऐसे ही नीचे गिरा दूं? तुम लोगों का एग्जाम चल रहा था। अतिका बाबू को आज से तुम रखो, ठीक है ना? तुम कुछ मत करना, अतिका का पास बैठी रहना, ओके? बाबू हमको क्यों नहीं दिया? पता नहीं मामा तुमको क्यों नहीं दिया। क्या मैं बाबू को लेने का हकदार हूँ? भैया और एक दो। ले लो, हार मत आना। ए लो तुम खा लो, मैं दूसरा लेकर आऊंगी। नो डरना नहीं, अभी मैं उसे पकड़ के लाता हूँ। नो अच्छा तू उस डब्बे में छुपा है, अभी पकड़ता हूँ तुझे। तू मेरा बेटा को डर दिखाएगा? आजा इधर। मामा बचाओ, मामा बचाओ। हाँ
टीका को क्या हो गया? पापा बचाओ, पापा बचाओ। अरे बाप रे, मेरा बेटा को भी पकड़ लिया, मुझे जाना होगा। पापा हाँ बेटा। ठीक, चिमगम खा खा के पागल हो गया, भाग यहाँ से। थू। कैसा लगा मजाक?